गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड नाइट, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल. दोस्तों, आपका इस वीडियो सीरीज़ लेक्चर क्लास 11th मैकेनिक्स लॉ ऑफ मोशन में स्वागत है. सो आई वेलकम ऑल द स्टूडेंट्स टुडे इन दिस वीडियो लेक्चर सीरीज़ फॉर क्लास 11th मैकेनिक्स लॉ ऑफ मोशन. There are two topics we plan to cover today, which is the first one is the type of forces you will see in numericals, and the second topic is how do you identify the forces for solving the numericals. So a lot of students face this difficulty when they're trying to solve mechanics problems. You know, they're not able to do it very easily, they find it very complicated. So this video lecture today is focused on beginner level awareness regarding solving the numericals, and it is more of a qualitative discussion, and we will not exactly solve any problem, but we will tell you how to solve the problem. You know, it's more conceptual in nature. तो इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि कितने टाइप की फोर्सेस आप न्यूमेरिकल्स में देखते हैं और कैसे उन फोर्सेस को आइडेंटिफाई करके आप न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं. ये क्लास 11 का मैकेनिक्स का लॉ ऑफ मोशन से प्रेरित वीडियो लेक्चर है. So I hope you will enjoy this video lecture. It's very conceptual in nature. Listen to it very carefully. It forms the foundation of your numericals. तो इसको ध्यान से सुनिए. आपके जितने भी foundation बनेगी आपकी numerical solve करने की, वो इसी video lecture से बनेगी. आप basically इस video lecture से कैसे forces को identify करते हैं numerical solve करने के लिए और कितने type की forces होती हैं, ये दोनों ही जान पाएंगे. So through this video lecture, you will be able to identify the force also when you are solving a numerical. So that is a practical part of it. So let me just begin the video lecture. Okay, so if you look into a typical scenario, the first thing you see in a numerical is different types of forces. So I'll give you a high level categorization of forces today. There are two types of forces. One is a contact force and the other is called as a non-contact force. So have this picture clear in your mind. On the left hand side, you see multiple type of contact forces, which is push, pull, friction, normal force, upthrust, drag and thrust. And on the right hand side, what you see is the non-contact force, gravitational force, example is weight, electrical force, magnetic force. Now, if you see on the left hand side as part of the contact forces, जो left side पे आप देख रहे हैं वो contact forces हैं और जो right side पे देख रहे हैं आप वो non-contact forces हैं. और पहली पांच forces जो push, pull, friction, tension, normal force, ये अपने numerical में आपको मिलेंगी. तो ये और बाकी जो हैं दूसरे topics में पढ़ी जाती हैं, लॉज ऑफ मोशन में कम इनका यूज़ होता है, इसलिए जो पुश पुल फ्रिक्शन टेंशन नॉर्मल फोर्स है उस पर ज़्यादा फोकस है. और दूसरी फोर्स देखिए जो है नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स, जिसमें ग्रेविटेशनल फोर्स है वो लॉज ऑफ मोशन का हिस्सा है. इलेक्ट्रिकल फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स अभी हम कवर नहीं करेंगे, बट आपको ये पिक्चर क्लियर होनी चाहिए कि दो टाइप की फोर्सेज आपके मैकेनिक्स के न्यूमेरिकल में होंगी. इट शुड बी क्लियर टू यू दैट द फाइव इन अ पुश पुल फ्रिक्शन टेंशन एंड नॉर्मल फोर्स under the category of contact force are part of your study of mechanics. And on the right hand side, weight, the non-contact force is part of your curriculum. So electrical force and magnetic force you see on the right hand side is not part of your curriculum. अब सवाल ये उठता है कि contact शब्द का क्या मतलब होता है. Contact शब्द का मतलब होता है जब object अपने environment के touch में होता है और जो एनवायरनमेंट उसके ऊपर फोर्स लगाता है वो टच के हिसाब से लगाता है. और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स के अंदर अर्थ जो है वो आपके ऊपर फोर्स लगा रही है. आप अर्थ के टच में नहीं है तो भी आप अर्थ की ताकत महसूस कर सकते हैं, उसे वेट ही बोलते हैं. सो द डिफरेंस बिटवीन कॉन्टैक्ट फोर्स एंड नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेज, कॉन्टैक्ट फोर्सेज आर बिकॉज ऑफ टच. सो इफ यू आर ड्राइविंग अ व्हीकल, यू आर टचिंग द रोड, यू विल फील द फ्रिक्शन फोर्स. If you are talking about pulling a string, you will be able to feel the tension in the strings. All that happens because you're in touch with an object. On the contrary, non-contact forces are different. Non-contact forces are because of lack of contact.
And our gravitational force is an example of that. So you feel weight even if you're not in touch with Earth. So the whole force of Earth on you is weight, and you need not be in touch with Earth to feel it. So that's your weight. So remember these categories of forces. Upthrust, drag, and thrust on the left-hand side are not part of your 11th standard mechanics. They're part of different chapters in 11th standard. We will use them. Similarly, electrical force and magnetic force you will study in class 12th. So for the purpose of this lecture and for the purpose of learning mechanics, just concentrate on weight and the top five mentioned on the left-hand side. I hope the concept of contact force and non-contact force is clear to you. Let me move to the next part of this. I told you, so these are the top five forces which you will see in your class 11. The first one is called as normal force. You will continuously hear this throughout your mechanics, normal force, normal reaction. Then you will listen about weight. It's a long-range force because it is Earth is exerting this force on you. Even if you're away from Earth, you feel it. And weight is specifically felt when you're touching the surface of the Earth. The third type of force you will see in all your numericals is spring force. The fourth type you will see is tension force. And the fifth is frictional force. And you can see the force which is on point number two, weight, is the only non-contact force. So non-contact force or long-range force is one and the same thing. And if I go back to the previous slide, you see the word push and pull. That's a way you actually apply the force. You know, you can apply friction as a push, can also apply it as a pull. You know, so it is called friction or traction. Similarly, you can have a so this is a way you apply the force. Push in itself is meaningless. So don't go by the word push and pull strictly. You will understand once you start doing numericals. Concentrate on this slide. These are the words you will see repeatedly in your numericals. So you should be able to immediately identify the types of forces you have in your numerical. So only five types of forces are in your course. These are the ones. So once you start solving the numericals, start marking the forces as per this category and norms. Or you know, you can say this is weight, this is spring. Based on the type of question, you can start labeling the type of force. जब आप फिजिक्स के न्यूमेरिकल करेंगे तो आपको पांच प्रकार की फोर्सेस होंगी क्लास 11th के मैकेनिक्स के चैप्टर में. सबसे इम्पॉर्टेंट है नॉर्मल फोर्स, वेट, स्प्रिंग फोर्स, टेंशन और फ्रिक्शनल फोर्स. इनमें से वेट सिर्फ जो है वो कांटेक्ट फोर्स नहीं है, वो लॉन्ग रेंज फोर्स है. मतलब दूर से भी आप अर्थ की फोर्स को महसूस कर सकते हैं, तो आप इसको लॉन्ग रेंज फोर्स बोलेंगे. जब आपका ऑब्जेक्ट अर्थ के ऊपर पड़ा होता है तो अर्थ जो इसके ऊपर फोर्स लगाती है उसको वेट बोलते हैं, तो ये लॉन्ग रेंज फोर्स होती है. तो अपने न्यूमेरिकल जब आप करेंगे, आप उसमें न्यूमेरिकल के अंदर जो फोर्सेस ढूंढेंगे उसमें जो टाइप्स होंगी वो इन पांचों में से कुछ होगा. यही पांच जो है पूरा मैकेनिक्स का आधार है. दीज फाइव फोर्सेस आर द बेसिस ऑफ होल मैकेनिक्स. अगर आप इन पांच फोर्सेस को ढूंढ लेंगे तो आपने न्यूमेरिकल कर ही लिया. इफ यू आर एबल टू फाइंड दीज फोर्सेस इन द न्यूमेरिकल एंड लेबल देम करेक्टली, दैट दिस इज टेंशन, दिस इज स्प्रिंग, दिस इज वेट, दिस इज फ्रिक्शन, मोर और लेस यू विल बी एबल टू सॉल्व द प्रॉब्लम. लेट मी गो टू द सो लेट मी डिस्कस द फर्स्ट टाइप ऑफ फोर्स. द फर्स्ट टाइप ऑफ फोर्स यू सी इज द नॉर्मल फोर्स. नाउ द नॉर्मल फोर्स इज द वन वेयर where the you know it's a force exerted by the surface, and it's always perpendicular to the surface. So if you see on the left hand side, a lady is pressing the wall and the wall is pressing back the lady. Now this is called as normal reaction also. So you the word normal force and normal reaction you will see in your numericals. Just see it's normal to the surface. And if you see on the right hand side, even if the frog is on an inclined plane, the surface is again pushing the frog, but in perpendicular manner. So the surface is inclined and the perpendicular shows the normal reaction.
तो आप देखिए, इस डायग्राम के अंदर हमने समझाया है नॉर्मल फोर्स या नॉर्मल रिएक्शन क्या होता है। पहले डायग्राम में एक लेडी अपने हाथ से दीवार को धक्का दे रही है और दीवार उसको वापस धक्का दे रही है। तो जो वापस धक्का आ रहा है उसी को नॉर्मल फोर्स या नॉर्मल रिएक्शन बोलते हैं। आपके दाहिनी तरफ जो फ्रॉग बना हुआ है वो इंक्लाइंड या ढलान पर बैठा हुआ है, लेकिन उसको भी एक नॉर्मल रिएक्शन और नॉर्मल फोर्स मिल रहा है सरफेस से जो परपेंडिकुलर है। तो नॉर्मल फोर्स जो होती है, आप ऊपर पढ़ सकते हैं, वो हमेशा सरफेस द्वारा एग्जर्ट करी जाती है और वो हमेशा परपेंडिकुलर टू द सरफेस होती है। ये दो बातें याद रखिए। तो हर न्यूमेरिकल में आपको मोर और लेस नॉर्मल रिएक्शन का सामना करना पड़ेगा। आइए अगली टाइप ऑफ फोर्स देखते हैं, उसके बारे में जानते हैं, वेट। देखिए, वेट जो होता है बेसिकली अर्थ आपको जिस ताकत से खींचती है अपनी तरफ उसी को वेट बोलते हैं। और आपको मालूम होगा जैसे जैसे आप अर्थ से दूर होते जाते हैं वैसे वैसे आपका वेट कम होता जाता है क्योंकि आप अर्थ से दूर जा रहे हैं, लेकिन फोर्स तो तब भी महसूस होती है। तो हर फिजिक्स के न्यूमेरिकल में जो आपको फोर्स ढूंढनी है उसमें वेट भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट होगा जो आपको ढूंढना होगा। सो इफ यू लुक इनटू दिस डायग्राम, वेट इज ऑल्सो द एन इम्पॉर्टेंट टाइप ऑफ फोर्स यू हैव टू आइडेंटिफाई इन योर न्यूमेरिकल्स। ऑलवेज रिमेंबर, ईच एंड एवरी ऑब्जेक्ट यू वुड बी गिवन विल हैव अ वेट, सो एसोसिएट अ फोर्स विद द वेट। किसी भी ऑब्जेक्ट के साथ वेट होता है और उसको फोर्स माना जाएगा। अगर ऑब्जेक्ट का मास नहीं है तो वेट भी नहीं होगा। इफ द ऑब्जेक्ट हैज नो मास, इट हैज नो वेट ऑल्सो। नाउ लेट्स टॉक अबाउट स्प्रिंग फोर्स। सो देखिए, पुल एंड पुश यहां पे आ गया है। आप पिछली स्लाइड्स में देख सकते हैं, वहां पे टाइप ऑफ फोर्स में पुल एंड पुश था। बेसिकली पुल एंड पुश जो है वो स्प्रिंग फोर्स के अंदर सबसे ज्यादा यूज होती है। उसको अलग से नहीं दिखाना चाहिए था, लेकिन चलिए, हमें मालूम है कि टॉप 5 फोर्सेज में स्प्रिंग फोर्स है। और देखिए, स्प्रिंग फोर्स जो है वो या तो आप स्प्रिंग को खींच सकते हैं या फ्रिज स्प्रिंग को दबा सकते हैं दीवार की ओर। तो ये बेसिकली इसको हम पुल एंड पुश बोलते हैं। स्प्रिंग फोर्स इज ऑल्सो नोन एज रेस्टोरेशन फोर्स। अगर आप इसको धक्का देंगे तो ये आपको वापस धक्का देगा, अगर आप इसे खींचेंगे तो ये आपको वापस खींचेगा। तो ये रीस्टोर करने की कोशिश करता है अपनी स्थिति को। सो स्प्रिंग फोर्स इज ऑल्सो कॉल्ड एज रेस्टोरेशन फोर्स। इफ यू ट्राई टू पुल अ स्प्रिंग, इट विल पुल यू बैक। इफ यू पुश इट, इट विल पुश यू बैक। सो स्प्रिंग इज, देर आर न्यूमेरिकल्स इन विच स्प्रिंग अपियर्स। यू मस्ट नो दैट यू नो इट हैज टू बी कंसिडर्ड एंड कैन नॉट बी इग्नोर्ड। तो जब आप न्यूमेरिकल करें उसमें आपको स्प्रिंग नजर आएगा तो आपको फट से स्प्रिंग फोर्स ढूंढनी है, वो पुल है या पुश है। और स्प्रिंग फोर्स को हम रेस्टोरेशन फोर्स भी बोलते हैं। आइए अगली फोर्स के बारे में जान लेते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट फोर्स है, टेंशन। और काफ़ी कंफ्यूजन रहता है लोगों को इसके बारे में कि जो रस्सी वाले क्वेश्चन होते हैं या धागे वाले क्वेश्चन होते हैं उसमें टेंशन होती है। ये फोर्स कंसिडर करना न्यूमेरिकल में बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसकी खास बात यह होती है कि जिस डायरेक्शन में आप रोप को खींचते हैं उसी डायरेक्शन में टेंशन होती है। और अगर आप दाहिनी तरफ देखेंगे तो बेसिकली जो आपके धागा या आपकी जो रस्सी है उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वही बेसिकली स्प्रिंग का काम कर रहे होते हैं। अगर आप इसे खींचेंगे इसमें टेंशन आ जाती है, जिसे टॉट भी बोलते हैं, तो वो ये मॉलिक्यूलर लेवल पे भी वैसा ही फिनोमेना होता है। ये स्प्रिंग ही है इसके अंदर, आम स्प्रिंग जैसा नहीं है, मॉलिक्यूलर एटॉमिक लेवल पे स्प्रिंग है। सो इफ यू लुक इनटू दिस डायग्राम, टेंशन इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ फोर्स यू स्टडी इन ऑल द फिजिक्स न्यूमेरिकल्स। यू विल सी अ रोप और सम स्ट्रिंग, इमीडिएटली यू मस्ट label that place as tension. The moment you see a thread or a rope, immediately say that there is a tension in it. It's a you know, a complicated type of force, and you have to study in detail how tension actually works. And the purpose of tension is basically to transmit force. If you have to take water out of a well, what you use is a pulley and a rope, and you pull it and the water comes out. So basically the rope mechanism, you know, has a tension and being transmitted through the rope, and that tension is pulling up the weight. And on the right hand side, what you see is the molecular level description of tension, where you see the atoms of a rope behaving like springs. So aapke jitne bhi numerical honge unme kahin na kahin rassi aur dhage ka prayog zarur hoga. Immediately usko dekh ke aap tension usme zarur dikhaiye aur label kariye. So as soon as you see your numerical which has rope or string, immediately label it and say
you have tension in this rope, or so this is very important type of force, and you can study more about tension. I will you know, have a separate session to explain what is tension and how it works. But this is an overview of the types of forces we are studying. We're not going in detail. We're only trying to understand the type of forces. Now let's understand another type of force, which is your frictional force. And if you look into this frictional force, the this is yet another very important type of force you will use in your numerical. Almost all the complicated numericals you have in physics have friction. It's very difficult to understand friction. There are multiple types of friction. So if you see, you know, some simple examples on your left, a boy is on a sledge and he is moving with a velocity V. The ground is offering friction. So friction generally arises to oppose the motion, and it generally tends to retard you. That is a general impression we have. But there are situations where friction is useful, as in case of a tire. Car tire, when the car is moving, friction is actually helping you move, just opposite to this diagram. But currently we don't have to focus on complexity of understanding friction. The idea is, on the left hand side you see friction. There are two types of frictions for simplicity. One is kinetic, and on the right hand side what you see is a frog. The frog is stationary, it is not moving upwards, and this frog is not slipping either. So the so it is stationary because of static friction. You know, some force is acting upwards. You can see the red arrow on the right hand diagram moving upwards, FS. That's a static friction, which is, you know, preventing this frog to go down. So the second type of important friction you will use in your numericals is static friction. तो देखिए दोस्तों, इस डायग्राम में जो बच्चा है वो एक स्लेज पे बर्फ के ऊपर जा रहा है. उसके बच्चे की वेलोसिटी वी है, और लेफ्ट साइड पे नीचे जहाँ पे स्लेज बर्फ को टच कर रहा है वहाँ पे एफ के माने काइनेटिक फ्रिक्शन लग रहा है, मोशन को अपोज करता है. ये सिंपल एक्सप्लेनेशन है काइनेटिक फ्रिक्शन की. कई बार यही फ्रिक्शन उल्टा भी एक्ट करता है. अगर आपकी गाड़ी पहिया जो है वो चल रहा है तो फ्रिक्शन उल्टा होता है. फ्रिक्शन जो है वो आपकी गाड़ी को चलाने में मदद करता है. तो फ्रिक्शन आपका दोस्त होता है. जब आप ब्रेक मारते हैं तो फ्रिक्शन आपको रोक देता है. खैर, इतने डिटेल में अभी हम नहीं जाएंगे. ब्रॉडली आपको पता होना चाहिए कि दो टाइप ऑफ फ्रिक्शन आपको न्यूमेरिकल में मिलेंगे, और आपको इमीजिएटली पहचानना है जहाँ जहाँ पे सरफेस मिल रहे हैं आपस में वहाँ फ्रिक्शन होगा. न्यूमेरिकल में भी मेंशन होगा कि ये नॉन फ्रिक्शन लेस सरफेस है, तो आप मान लेंगे कि वहाँ फ्रिक्शन है ही नहीं. जहाँ जहाँ पे फ्रिक्शन वर्ड नजर आएगा वहाँ पे आपको फ्रिक्शनल फोर्स मार्क करनी है. दाहिनी तरफ देखिए, एक फ्रॉग है, वो बैठा हुआ है, वो फिसल के नीचे नहीं आ रहा. वो फिसल के नीचे इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि उस पर स्टैटिक फ्रिक्शन लगा हुआ है जो उसके वेट को रोक, वेट उसको नीचे खींच रहा है. वेट का कंपोनेंट एक एम जी साइन थीटा लगा लीजिए, और एक कंपोनेंट जो फ्रिक्शन का है वो उसको रोक रहा है. तो कई बार आप रुके हुए हैं तब भी फ्रिक्शन एक्ट कर रहा होता है, और आपको आप में एक टेंडेंसी है हिलने की, उस टेंडेंसी को वो रोक देता है. तो उम्मीद करता हूँ आपको फ्रिक्शनल फोर्स, स्टैटिक एंड काइनेटिक आप पहचान लेंगे जब आप न्यूमेरिकल कर रहे हैं. इमीजिएटली उसको मार्क करिए और बोलिए यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन है और काइनेटिक फ्रिक्शन है. डिपेंडिंग ऑन की बॉडी अगर चल रही है तो काइनेटिक, अगर बॉडी रुकी है तो स्टैटिक. द मोमेंट यू सी अ बॉडी इज मूविंग एंड देयर इज अ मेंशन ऑफ फ्रिक्शनल फोर्स, मार्क इट एज अ काइनेटिक फ्रिक्शनल फोर्स. द मोमेंट यू सी अ बॉडी स्टेशनरी, mark it as a static frictional force. And I hope this concept is clear to you. Umeed karta hu aapko frictional force ka concept samajh mein aaya. Ye kafi important hai aur detail mein aapko padhna hai aage jaake. In numerical mein aapki bahut madad karega. Dekhiye, ye ek example hai real life ka. Aap isme dekhiye, ek car khadi hai, us wo chalti hai to us pe friction lag raha hai kahin pe. उसका वेट जो हमने पढ़ा है, जो लॉन्ग रेंज फोर्स होती है और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स होती है, वो लग रही है. नॉर्मल फोर्स लग रही है नीचे, जो नॉर्मल रिएक्शन हमने पढ़ा था, जो सरफेस होता है वो लगाता है. इसमें दो वर्ड और रखे हैं, ड्रैग और थ्रस्ट. इसको आप भूल जाइए फिलहाल, ये अभी मैकेनिक्स के अंदर नहीं है, इसका कुछ खास यूज़ नहीं है. तो सिर्फ आप वेट, नॉर्मल फोर्स और फ्रिक्शन पे कंसंट्रेट करिए. सो फ्रेंड्स, जस्ट लुक इनटू दिस डायग्राम. You will see weight, normal force and friction, you know, being applied on this. So whenever you see an object in your numerical, just label the forces first. Ignore drag and thrust in this diagram because they are not part of mechanics. They are part of hydrostatics, which you will study later. तो जैसे ही आप numerical देखें, सारी forces को mark करना शुरू कर दीजिए और पहचानना शुरू कर दीजिए कि वो कहाँ कहाँ पर लग सकती हैं.
अब देखिए, ये एक और एग्जांपल दिया है। एक आदमी जो है एक अलमारी को खींच रहा है। आप बताइए कौन कौन सी फोर्सेस आपके दिमाग में आती हैं जो कांटेक्ट फोर्सेस लग रही होंगी। देखिए, सीधा रस्सा है तो रस्सी में एक ना टेंशन आ जाएगी, क्योंकि आप खींच रहे हैं रस्सी को, आपको रस्सी देखते हैं टेंशन के बारे में बात करनी है। देखिए, यहाँ पे आदमी जो है वो मुश्किल से खींच पा रहा है इस ऑब्जेक्ट को, तो इमीडिएटली आपके दिमाग में आना चाहिए कि फ्रिक्शनल फोर्स लग रही है अलमारी और सरफेस के बीच में। आपको दिखना चाहिए, देखिए पुल हो रहा है, ये पुल हो रहा है और अलमारी जो है उस वो पुल हो रही है इस जगह पे। तो आदमी के हाथ पे भी टेंशन है, अलमारी के ऊपर जहाँ रस्सी लगी है उस साइड भी टेंशन है। टेंशन अभी हम समझेंगे नहीं, लेकिन देखिए टेंशन कैसे लग रही है। और यहाँ पे देखिए वेट लग रहा है, ये एरो दिखा रहा है कि नीचे से नॉर्मल रिएक्शन है, सॉरी वेट नहीं है, नॉर्मल रिएक्शन है। और ये देखिए फ्रिक्शन, अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो ये फिसल के आराम से आ जाता, लेकिन आदमी को ताकत लगानी पड़ रही है इसलिए फ्रिक्शन है। सो इफ यू लुक इनटू दिस डायग्राम, दिस इज व्हाट यू फाइंड, दैट यू नो इट शोज यू अ सिचुएशन लाइक दिस। दिस इज योर सिचुएशन एंड अ मैन इज पुलिंग द ऑब्जेक्ट। सो इमीडिएटली यू शुड स्टार्ट लेबलिंग दिस फिगर विद द टाइप्स ऑफ फोर्सेज यू हैव लर्न्ड। लुक एट दिस, द फर्स्ट फोर्स इज पुल, द सेकेंड फोर्स इज अगेन अ पुल, बेसिकली अ टेंशन। मैन इज पुलिंग एंड टेंशन इज अपियरिंग। आप आदमी जो है हाथ से ताकत लगाता है और वो ताकत कहाँ, रस्सी से ट्रेवल करके जा रही है उस ऑब्जेक्ट तक। सो मैन इज अप्लाइंग पुल एंड दैट पुल फोर्स इज ट्रांसमिटिंग थ्रू द स्ट्रिंग और द रोप एंड रीचिंग द ऑब्जेक्ट। एंड देर इज अ नॉर्मल रिएक्शन ऑल्सो बींग अप्लाइड बाय द ग्राउंड नॉर्मल टू द ऑब्जेक्ट एंड देर इज अ फ्रिक्शनल फोर्स यू कैन सी, राइट? सो एज सून एज यू सी एनी फिगर यू हैव टू पिकअप एन ऑब्जेक्ट। सो हेयर द ऑब्जेक्ट्स वर दिस ऑब्जेक्ट विच इज योर लुक्स लाइक अ ब्लॉक एंड देन यू नो द अदर ऑब्जेक्ट इज योर रोप ऑल्सो। रोप इज मासलेस मे बी, बट इट ऑल्सो हैज़ अ टेंशन, सो यू हैव टू कंसिडर रोप ऑल्सो इन दिस। तो जैसे ही आपको ये ऐसे डायग्राम्स नजर आए, आप अपनी फोर्सेस को मार्क करना शुरू करिए ऑब्जेक्ट्स के ऊपर। यहाँ पे जिसको फोर्स मिल रही है वो एक ब्लॉक ऑफ वुड है, उसको मिल रही है। रस्से के अंदर टेंशन है, वो भी ऑब्जेक्ट को ही मिल रही है। सो इवन द पुल इज बींग अप्लाइड ऑन द ब्लॉक एंड इट इज ब्लॉक इज एक्सपीरियंसिंग अ टेंशन। ब्लॉक जो है एक टेंशन को एक्सपीरियंस कर रहा है क्योंकि आपने पुल करा है। अब देखिए न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू में आपको जो स्टेप वाइज अप्रोच है वो कैसे आप सॉल्व करेंगे न्यूमेरिकल को। तो आपने भी पांच टाइप की फोर्सेस समझ ली और आपने ये समझ लिया कि ये फोर्सेस क्या होती हैं। मैथमेटिक्स नहीं समझी आपने, लेकिन आप कॉन्सेप्ट बिल्ड कर रहे हैं। पहला स्टेप होगा, आप जो आपको डायग्राम दिया न्यूमेरिकल के अंदर उसके दो हिस्से कर लीजिए। एक हिस्सा होता है सिस्टम, दूसरा होता है एनवायरनमेंट। सिस्टम वो चीज़ होती है, वो ऑब्जेक्ट होता है जिसका मोशन आप पढ़ना चाहते हैं। सो पहला स्टेप है आपका आइडेंटिफाइंग द फोर्स, और उसके लिए आपको सिस्टम ढूंढना पड़ता है और एनवायरनमेंट ढूंढना पड़ता है। सो एज सून एज यू गेट अ न्यूमेरिकल एंड यू हैव अंडरस्टूड द फाइव टाइप्स ऑफ फोर्सेस यू हैव टू लेबल ऑन द डायग्राम, द फर्स्ट स्टेप इज टू आइडेंटिफाई द सिस्टम एंड द एनवायरनमेंट। सिस्टम इज नथिंग बट द ऑब्जेक्ट हुज मोशन यू विश टू स्टडी एंड द बैलेंस विच यू आर नॉट वॉन्टिंग टू स्टडी इज कॉल्ड एज एनवायरनमेंट। जिसको आप स्टडी नहीं करना चाहते हैं वो एनवायरनमेंट होगा, जिसको आप स्टडी करना चाहते हैं, जिसका मोशन आप स्टडी करना चाहते हैं वो सिस्टम कहलाएगा। सो द ऑब्जेक्ट इज अ वन हुज मोशन यू विश टू स्टडी। सो योर स्टेप नंबर वन इज आइडेंटिफाइंग द फोर्सेस। योर स्टेप नंबर टू इज ड्रॉ अ पिक्चर ऑफ द सिचुएशन। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। अब अगर आप मेरे पिछले वीडियो लेक्चर देखेंगे जिसमें मैंने बताया हाउ टू सॉल्व फिजिक्स न्यूमेरिकल्स, उसमें मैंने आपको बोला है कि सिचुएशन ज़रूर समझिए कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए। तो उसके लिए पिक्चर बनाना बहुत ज़रूरी है, विजुअलाइजेशन। सो योर फर्स्ट स्टेप इज टू शो द ऑब्जेक्ट द सिस्टम एंड एवरीथिंग इन द एनवायरनमेंट दैट टचेज। तो जो जो सिस्टम को छू रहा है, टच कर रहा है, वो दिखाइए। अब रस्सी छू रही है, कोई सरफेस छू रहा है और कोई किसी तरह का स्प्रिंग छू रहा है, ये अब दिखाइए पिक्चर के अंदर। और तब आप ये स्टेप नंबर टू होगा। सो एज सून एज यू आर एबल टू सी द न्यूमेरिकल, द फर्स्ट स्टेप ऑब्वियसली इज टू आइडेंटिफाई द ऑब्जेक्ट्स। कितने ऑब्जेक्ट्स हैं उसके अंदर पहले उनको आइडेंटिफाई कर लीजिए, उसके बाद पिक्चर बनाइए सिचुएशन की। और सिचुएशन की पिक्चर बनेगी जब आप सारे रोप, स्प्रिंग और सर्फिसेस,
ये जो ऑब्जेक्ट को टच कर रहे हैं वो दिखाएंगे, रोप टेंशन के लिए दिखाएंगे, स्प्रिंग आपको मालूम है पुश और पुल के लिए दिखाएंगे, सरफेस आप दिखाएंगे फ्रिक्शनल फोर्स के लिए, और आपने पढ़ा हुआ ये। सो एज सून एज यू गेट द न्यूमेरिकल स्टार्ट मार्किंग द थिंग्स विच आर टचिंग द ऑब्जेक्ट। अ रोप में भी टचिंग द ऑब्जेक्ट, अ स्प्रिंग में भी टचिंग द ऑब्जेक्ट, अ सरफेस में भी टचिंग द ऑब्जेक्ट। रोप विल अप्लाई टेंशन, स्प्रिंग विल अप्लाई पुल एंड पुश फोर्स, सरफेस विल अप्लाई द फ्रिक्शनल फोर्स। सो यू शुड बी एबल टू विजुअलाइज द सिचुएशन एंड स्टार्ट अप्लाइंग द करेक्ट टाइप ऑफ फोर्स। स्टेप नंबर थ्री इज टू कंसिडर अ सिस्टम एट अ टाइम। एक टाइम पे एक ऑब्जेक्ट लीजिए, कंसिडर ओनली वन ऑब्जेक्ट एट अ टाइम वेन यू आर ड्रॉइंग फिगर्स, वेन यू आर ड्रॉइंग एंड लेबलिंग द टाइप्स ऑफ फोर्सेज। डोंट ट्राई टू डू यू नो टू और थ्री ऑब्जेक्ट्स एट अ टाइम। सो आपको जब न्यूमेरिकल मिलेगा तो आप एक टाइम पे एक ही ऑब्जेक्ट को लीजिए और उस पर सारी फोर्सेस दिखाइए, फिर दूसरा ऑब्जेक्ट लीजिए उसके ऊपर फोर्सेस दिखाइए। दो तीन ऑब्जेक्ट को इकट्ठे इकट्ठे मत लीजिए, एक टाइम पे एक पे कंसंट्रेट करिए। तो उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आया, बहुत आसान है। चौथा स्टेप जो है आपका, आपको वो सारे पॉइंट ढूंढने हैं जहां पे बाहर का एनवायरनमेंट आपके ऑब्जेक्ट को छू रहा है। अब सरफेस और ऑब्जेक्ट एक दूसरे को छू रहे हैं, स्ट्रिंग और ऑब्जेक्ट एक दूसरे को छू रहे हैं, स्प्रिंग और ऑब्जेक्ट एक दूसरे को छू रहे हैं। सो यू हैव टू आइडेंटिफाई ऑल द पॉइंट्स वेयर द एनवायरनमेंट एक्सर्ट्स कॉन्टैक्ट फोर्स ऑन द ऑब्जेक्ट। सो आइडेंटिफिकेशन ऑफ एवरी पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। एवरी पॉइंट वेयर यू कैन यू नो परसीव और फोर्सी कॉन्टैक्ट फोर्स बीइंग अप्लाइड। सो अज्यूम अ स्प्रिंग इज टचिंग द ऑब्जेक्ट, सो दैट मीन्स यू नो दैट पॉइंट हैज टू बी कंसिडर्ड। अ रोप इज टचिंग द ऑब्जेक्ट, you have to consider that point. A surface is touching the object, you have to consider the point, because at all these points contact forces will appear. To aap jis point pe object ko touch kara rahe hain, rope se, spring se, surface se, wahan pe ek contact force appear ho jayegi. Isliye aapko zaruri hai ki aap us point ko locate kare jahan pe contact forces aapko dikh rahi hain. It's important to identify the points where you see the environment exerting contact force. Identify all such problems and you know you can name them. Surface contact force will be called as friction, for example. I hope this step is clear to you. And now your next endeavor is to name and label the force you identified on the object. So you know you at least one force at each point of contact has to be there, and there can be many more. And you need to start distinguishing them if they are of the same type. Assume a situation you have two frictional forces on an object. Write frictional force 1, frictional force 2. That is what subscript is. If there is a frictional force being applied by another party, mention it, F, third frictional force. So subscripts are very important. So it's very important that you name and label them correctly, and you label at least, you will have one force acting on the object. तो दोस्तों जो पहला last step आपका होगा वो basically होगा आप हर contact force का नाम रखिए, और कई बार एक ही type की contact force object पे लगती है। मान लीजिए आप चार frictional force लग रही हैं, तो चारों को F frictional 1, F frictional 2, F frictional 3, F frictional 4 अलग अलग नाम दीजिए, तब जाके ये हो पाएगा। और एक टाइम पे एक ही ऑब्जेक्ट को लीजिए, नहीं तो कन्फ्यूजन हो जाएगा कि फ्रिक्शनल फोर्स कितनी है और उनका फ़र्क क्या है, कौन लगा रहा है उनके ऊपर। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप उसको ठीक से नाम रखें उसका, और ठीक से उसको लेबल करें कॉन्टैक्ट फोर्स को। आखिरी जो स्टेप है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। हर ऑब्जेक्ट का वेट होता है, तो आप जिस चीज़ को वेट बोलेंगे उस पर अर्थ फोर्स लगाएगी, वो आपका वेट है। ये तो होगा ही होगा न्यूमेरिकल के अंदर। So every numerical you try and solve, and you have identified an object, you have identified the contact forces, the points, you will always have a long range force associated with that. So it's very important every object is identified with the weight, which is a force being applied by Earth's gravitational force on it. So I hope the concept of how many types of forces are there, how do you identify the force, how do you label it, etc. etc. is clear to you. Go through this video in detail, understand the concept, listen to what I said carefully, look into the diagrams very carefully, and after this what you can do, you can start reading about each type of force. If you for example you liked frictional force, start reading about frictional force in detail, how it works,
I will come out with a lot of lectures on this, but in the meanwhile, if you have time, start reading about these forces. I hope you liked my lecture immensely, and if you did, give me a thumbs up and subscribe to my channel. दोस्तों आपने इस वीडियो लेक्चर में बहुत सारी टाइप्स ऑफ फोर्सेस देखी. आपने उनको कैसे स्टेप वाइज उनको आइडेंटिफाई करना है, उनको लेबल करना है, उनको पहचानना है, बाइफरकेट करना है, अलग अलग कैटेगरीज के अंदर समझा होगा. अब आप अपने आप ही जो भी आपको फोर्स पसंद आई मान लीजिए उसके बारे में पढ़ना शुरू करिए. मैं और वीडियो लेक्चर लाऊंगा जिसमें ईच हर फोर्स के बारे में, टेंशन क्या होती है, फ्रिक्शनल फोर्स क्या होती है, कैसे काम करती है, मैं उनको ज़रूर लेके आऊँगा. आशा करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो थम्स अप करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए. अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू फॉर योर टाइम एंड अटेंशन, एंड आई लुक फॉरवर्ड टू टॉक टू यू अगेन. थैंक यू, हैव अ ग्रेट डे.